Dear students, good afternoon. Today we are going to discuss the last and final part of our 10th history lesson, 4th, the making of global world. Today we would start from page number 98. The title of the particular part is Rebuilding a World Economy, the Post-War Era. Okay, dear students, you know that the Second World War started in 1939 and it ended in 1945. It started just after 2 decades of First World War, because you know that First World War ended in 1918. Second World War was fought in Allied powers and Axis powers. Britain, France, Soviet Union and America were the part of Allied powers in Second World War, while Germany under Hitler, Japan and Italy were the part of Axis powers. It was a war that carried on 6 years in different places, over the sea, over the land, over the air. Like the First World War, in the Second World War, the death and destruction was once again lot of. 60 million people died. It means 6 crore people died due to war and war-related issues, and it was 3% of total world population of 1939. And millions were injured. Unlike in earlier wars, इससे पहले के जितने भी वार थे, सेकेंड वर्ल्ड वार में जो डेथ्स थी वो बैटल फील्ड की बजाय आउटसाइड ज़्यादा थी, सोल्जर्स की बजाय सिविलियंस की ज़्यादा थी. दोज हु डाइड ड्यू टू वार रिलेटेड इश्यूज. Vast parts of Asia and Europe were devastated, destructed. Several cities were destroyed by the bomb dropping through the airwaves or the artillery attacks or the attacks by the guns. The war caused a lot of economic devastation and social disruption, and it took a lot of time to reconstruct it. After the First World War, there were two crucial things. First, America emerged as the dominant country in world in the field of economy, politics and military power in the Western world, while second, the Soviet Union also came in power. You know that Nazi Germany was defeated and it suffered a lot of loss. And Russia, that was earlier an agricultural country, it also converted into a great economic power. Post-war settlement. After the Second World War, kis prakar ka system ho, in baaton ke baare mein, during the Second World War hi, world ke top leaders ne discussion start kar diye. Economists and politicians ne First World War se, Second World War se, do lessons liye. Pehla, industrial society, yathar a society where the things are produced in industries, wo mass production pe depend. Mass production means production of goods through the machines in lot of number. Uska consumption bhi mass ho, bikri bhi jyada honi chahiye. But mass consumption ke liye, jyada bikri ke liye, logon ki salary high ho, income high ho, aur income continuously ho. Income continuously ho, stable hone ke liye, rozgar employment jaruri tha. Aur ye rozgar full employment se aa sakta. Dusra, markets akela hi, मार्केट्स अकेली ही फुल एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकती थी. क्यों? क्योंकि प्राइसेस बहुत बार फ्लैक्चुएट होते थे, अप डाउन होते थे. गवर्नमेंट अप आउटपुट अप डाउन होता था, एम्प्लॉयमेंट होता था, इसलिए कुछ गवर्नमेंट की भी आवश्यकता थी. सेकंड लेसन वाज वर्ल्ड इकोनॉमिक लिंक विद आउटसाइड वर्ल्ड. द गोल ऑफ फुल एम्प्लॉयमेंट, सभी लोगों को रोजगार तभी दिया जा सकता था जब गवर्नमेंट का कंट्रोल ऑफ गुड्स, कैपिटल और लेबर के ऊपर गवर्नमेंट का. द मेन एम ऑफ द पोस्ट वार वर्ल्ड, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में जो इंटरनेशनल इकोनॉमी था उसका मेन एम यही था कि इकोनॉमिक सिस्टम स्टेबल और फुल एम्प्लॉयमेंट हो. इस बाबत, इस इश्यू को टैकल करने के लिए जुलाई 1944 में अमेरिका का शहर न्यू एम्सपायर, पर्टिकुलर प्लेस ब्रिटन वुड्स में, इनकी एक मीटिंग होती है वर्ल्ड के टॉप लीडर्स की. और जो पर्टिकुलर होटल था जिसमें मीटिंग होती है, माउंट वाशिंगटन, यहाँ पे सभी कंट्रीज असेंबल हुए. जो भी, उन्होंने दो इंस्टीट्यूट्स को बनाने का डिसाइड किया. वन वाज द IMF एंड अनदर वाज द वर्ल्ड बैंक, जिसको आज हम
ब्रेटन वुड ट्विन्स या ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस के नाम से भी जानते हैं IMF और वर्ल्ड बैंक। IMF की ड्यूटी ये थी कि एक्सटर्नल सरप्लस मींस जो मेंबर कंट्रीज हैं जिनके पास पैसा है वो यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, और डिफिशिएट मींस जिनके पास कमी है वो मेंबर कंट्रीज IMF से ले सकते हैं। वर्ल्ड बैंक जो अर्लियर वाज नोन एज इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, उसका काम था वर्ल्ड वार के बाद में रिकंस्ट्रक्शन कैसे किया जाए। IMF और वर्ल्ड बैंक 1945 में अपना फंक्शनिंग स्टार्ट कर देते हैं, बट अब जो 1947 में फंक्शनिंग स्टार्ट हुई तो मोस्टली IMF और वर्ल्ड बैंक के जो डिसीजंस थे वो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थे, क्योंकि मोटा डोनेशन इन्हीं की तरफ से आता था इसलिए। दूसरा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ब्रिटन वुड जो सिस्टम था IMF और वर्ल्ड बैंक का, उसमें जो सिस्टम था वो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट था कि एक देश की करेंसी पर्टिकुलर ऐसे फिक्स कर दी गई, और इसके लिए अमेरिकन डॉलर को लिया गया। अमेरिकन डॉलर को गोल्ड के साथ फिक्स किया गया। द अर्ली पोस्ट वॉर ईयर्स ब्रिटन वुड ट्विन्स सिस्टम है, इसने एक नई ट्रेड और इकोनॉमिक ग्रोथ का वेस्टर्न कंट्रीज में सिस्टम डेवलप किया, इवन जापान में भी। धीरे धीरे 1850 से 1870 जो ट्रेड ग्रोथ थी वो 8% और इनकम ग्रोथ 5% थी। ये सब कुछ अच्छा चल रहा था, बट आगे चल के कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, वो देखिए क्या थी। डीकोलोनाइजेशन, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में दुनिया के अब भी लार्जर पार्ट्स दुनिया का कॉलोनियन पावर्स था, अर्थात कॉलोनी था यूरोपियंस की, बट अगले कुछ वर्षों में ये इंडिपेंडेंस होने लगी, बट इन कंट्रीज के पास अब भी ठीक अब भी उनके पास पॉवर्टी थी, लैक ऑफ रिसोर्सेज था, वहाँ की इकोनॉमी जो सोसाइटीज थी वो लॉन्ग कॉलोनियन रूल के कारण इकोनॉमिकली हैंडीकैप हो गई थी। IMF और वर्ल्ड बैंक्स भी जो थे वो बेटा स्टार्ट में इंडस्ट्रियल कंट्रीज की नीड्स कोई पूरा कर रहे थे, उन्हीं को लोन दे रहे थे, उनके पास एशियन कंट्रीज के जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के एशियन कंट्रीज थे उनकी पॉवर्टी को उनके डेवलपमेंट के लिए कोई प्लान नहीं था। बट 1950s में जैसे ही उनकी डिमांड पूरी हुई, इन लोगों ने, इन कंट्रीज ने, इन इंस्टीट्यूट्स ने हमारे जैसे देश की तरफ ध्यान दे दिया। आगे चल के G77 बना, इट वॉज ए ग्रुप ऑफ द डेवलपिंग कंट्रीज। ये ब्रिटन वुड ट्विन सिस्टम के रिएक्शन में डेवलप हुआ, क्योंकि वो स्टार्ट में उन्हीं की तरफ फोकस कर रहे थे, डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ। ये G77 कंट्रीज डिमांड कर रहे थे ए न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की, वो चाहते थे कि उनके रिसोर्सिस पे रियल कंट्रोल उनका हो, डेवलप्ड कंट्रीज उनको असिस्टेंस करें, हेल्प करें, उनके रॉ मटेरियल का फेयर प्राइस दें, और उनके गुड्स को भी डेवलप्ड कंट्रीज के मार्केट में सेलिंग के लिए जगह मिले। देन ब्रिटन वुड सिस्टम था आगे नष्ट हो जाता है। हमने देखा ब्रिटन वुड सिस्टम वॉज डिपेंडेंट ऑन एक्सचेंज, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट। आगे चल के अमेरिकन डॉलर अपनी कमांड को एज ए इंटरनेशनल करेंसी खो देता है, जिसके कारण फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट लेकर आया। आज आप देखते हैं दुनिया की करेंसी का फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट है, आप TV न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं डॉलर की कंपेरिजन, रुपीज इतना सस्ता इतना महंगा हुआ। नेक्स्ट आप देखेंगे 1970s में MNCs मल्टीनेशनल कंपनीज उन एशियन कंट्रीज में आने लगी जहाँ पर लो वेजेस थे, जैसे इंडिया की तरफ, चाइना की तरफ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लो वेजेस कंट्रीज हैं, यहाँ पे लेबर खूब है, रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड दिस चैप्टर।